हेलो गाइस, आपका स्वागत हमारे यूट्यूब चैनल गुड्डू बाइक रिपेयरिंग में। ये देखिए, आज हम क्लच का काम कर रहे हैं। क्लच में क्या होता है, गेयर बक्से में दिक्कत आ रही है। गेयर बक्से में दिक्कत आ रही है। गाड़ी जब भी हम 30-40 पे चलाएंगे तो आवाज़ इतनी ज़्यादा करने लगती है, बहुत ज़्यादा गाड़ी सैं की आवाज़ आती है बहुत ज़्यादा गेयर बक्से में। जैसे गाड़ी हम बढ़ाएंगे तो आपको दिखाता है गेयर बक्से का काम कैसे होता है। ये देखिए, ये हमने गाड़ी एक्टिव पकड़ी हुई है। इसके अंदर देखिए क्या हो रहा है। ये ऑयल कैसे इसमें आया, बड़ा ब्रेक शू वगैरह में ऑयल इतना ज़्यादा आ चुका है। देखिए, आपको खोल के दिखाता है इसका पूरी रिपोर्ट क्या है क्या नहीं। ये देखिए, पहिए वगैरह की क्या हालत हुई पड़ी। इसके पहिए वगैरह में ऑयल हर जगह आया हुआ है। देखिए, यहाँ पर ब्रेक नहीं लगती इसकी, ऑयल इतना ज़्यादा आ चुका है इस गाड़ी के अंदर। ये देखिए, ये पूरी तरह कट चुका ऑयल आने की वजह से। तो आपको इसका गेयर बक्सा खोल के दिखाते हैं गेयर बक्से में क्या होता है इसके। बहुत टाइम लगाया बाबू उसको स्टार्ट